बाहर ही बाहर रहता है। आप क्यों नहीं ड्राइविंग सीखा? हम आ सकते हैं? तो पागल है। हाँ पागल है। सीखेगा तो नहीं एक ही काम है, उधर दूसरे लेके आया एक ही लेके आया। ऐसा मत बनाओ बेटे, नहीं तो सब बोलेगा तुम मजनून है, ऐसा वीडियो बनाता है। अब हमको बोलेगा ये काम करने वाला मजनून है, हाथ से ग्रीस नहीं लगाता, नलगुल से ग्रीस लगाता है। हाँ सर दीजिए ना पैसा सर, प्रॉब्लम क्या है आपका? एक मिनट के ऐसे फ़ोन करके गाड़ी ऑटोमेटिक पार्क करने की जगह चाहिए कौन को मैं पड़ेगा वो अंदर वो 2000 को ऊपर पास की गाड़ी वो उसका तो उसको लग गया। बात तो कैमरामैन इस तरह से बैठता ना ऑफिस वाला वो तो सब कुछ ऑफ करके तो अंदर जाके और उसको खेलने के लिए उधर जाके 10 मिनट बाद में वो गाड़ी कैसे दर्शन किया तो बात कैसे लगे तो आराम से गाड़ी आओ तारा में बुरा है। ऐसा कैसे हो सकता है?